यह अजीब पक्षी कल मरने वाला होता है बारिश न होने की वजह से, और वह एक गड्ढा खोदता है। तभी खोदते हुए उसे गड्ढे में भगवान रामलला की मूर्ति मिलती है। वो समझ नहीं पाता, फिर वह मूर्ति लेकर आता है और एक जगह रख देता है। फिर मिट्टी साफ करने के लिए वह नारियल का पानी डालने लगता है। पानी डालते ही अचानक बारिश होना शुरू हो जाता है। पंछी समझ जाता है और अब हाथ जोड़कर मूर्ति की पूजा करने लगता है। शाम होती है, रात होती है, और अब पंछी हर समय पूजा करता है और बारिश होती है। ऐसे पूजा करते करते बहुत ज्यादा रात हो जाती है। फिर सुबह होते होते पंछी ने अपने प्राण त्याग दिए और स्वर्ग में भगवान के पास चला गया। अब आपकी बारी। वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब